ये आप देख पा रहे हैं, ये है लैन केबल और ये है 50 मीटर। ठीक है, तो इसमें जो है क्लिपिंग करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इसको जो है इसमें जो है 8 वायर है। तो इस 8 वायर को जो है एक एक करके निकाल के सेट करना पड़ता है। ठीक है, कलर वाइज। ठीक है, इधर उधर कलर नहीं होना चाहिए। और ये जो है कैट 6 का वायर है। ठीक है, और आप देख पा रहे हैं, ये इसका रहा ये कनेक्टर। ठीक है, ये इसमें जो है 8 पिन है, इसी को जो है सेट करेगा यहाँ पर। तो इसको जो है वायर को अच्छे से यहाँ से सेट करके आप देख पा रहे हैं कि ये जो है इस तरह से इसको सेट किया जाता है। ठीक है, इसको अलग करके एकदम सीधे से इसको कट करना पड़ेगा, समांतर एक सीधे। ठीक है, आपको इस तरह से जो है इसी तरह होता है। इधर उधर कलर हुआ तो फिर गया। तो आपको इसको जो है सीधा करके कनेक्ट करके इस तरह से आप देख पा रहे हैं, इसको सीधा करना पड़ेगा। वो इसे काट देना पड़ेगा इस तरह से कट, एक सीधा एक कट हो जाना चाहिए। ठीक है, एकदम बराबर। छोटा सा भी थोड़ा सा भी ये इधर हुआ तो फिर इसे काट के फिर लेवल में करेंगे। ठीक है, एक लेवल ये होना चाहिए बराबर कलर वाइज। तो अब जो है इसको कनेक्टर में इस तरह से डाला जाता है बढ़िया से बस। और इसे जो है क्लिप कर दे इस तरह से। ठीक है, नहीं लगेगा तब ना उसको चला गया। तो बस कट करके अगर आप बोलोगे कि इसे अब वायर को छीले नहीं तो फिर कैसे होगा। तो गाइस ये जो है ये हो जाता है ऑटोमेटिक। ये जो दबाने से आप देख पा रहे हैं, ये हम प्लासिंग कर यहाँ पे दबा रहे हैं, तो ये जो है ऑटोमेटिक उसके अंदर जो है ये चला जाता है। ठीक है, इसे प्रेशर से आप देख पा रहे हैं, ये जो है यहाँ पे देख पा रहे हैं मेटल का था, वो पिन सब में एक क्लिप किल जैसा था, नोकीला था इधर, जो कि वायर को जो है इसमें अटैच हो गया इसमें। तो इसी तरह से जो है इधर भी जो है आप देख पा रहे हैं, इसको भी करेंगे, दोनों सेम प्रोसेस। ठीक है, और इसी के सहायता से ये होगा, नहीं तो फिर ऐसे नहीं होता है। ठीक है, तो ये बढ़िया हो गया है और ये निकलेगा नहीं। और ठीक है, निकाल के मैंने देख लिए, काफ़ी मजबूत है। और इस तरह से जो है आप इसे कितना भी हो आप प्लास्टिक कर सकते हो। तो गाइस आप देख पाए दोनों हो चुका है अच्छा मजबूती से। ठीक है, अब जो है ये यूज़ करने के लिए रेडी है। ठीक है, तो थैंक यू गाइस, सबको देखने को मिला किस तरह से प्लास्टिक होता है। तब तक के लिए